एक जंगल में दो हिरन दोस्त रहते थे। उन दोनों की दोस्ती सारे जंगल में मशहूर थी कि चिंकू और मिंकू दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। अरे चिंकू, कैसे हो तुम? चिंकू, तुम्हारे बिना तो मेरा दिल ही नहीं लगता। मैं हमेशा तुम्हें ढूंढता रहता हूँ। जब तुम नहीं आते हो तो मेरा घास खाने का भी दिल नहीं करता है। तुम समय से मेरे पास आ जाया करो। अरे हाँ मिंकू भाई, मैं आ जाया करूँगा आपके पास। आपके बिना मेरा दिल भी नहीं लगता। चिंकू और मिंकू दोनों साथ साथ जंगल में जाते और घास चरते। ऐसे ही काफी समय बीत गया। जंगल में गर्मी के कारण सूखा पड़ गया। वहां पर सभी घास सूख गई। अरे चिंकू, अब तो घास की भी दिक्कत होने लगी है। अब क्या करें? अरे मिंकू, चिंता मत करो, कहीं ना कहीं तो होगी। हम जंगल में हर जगह घास को ढूंढेंगे। अरे सुनो सुनो दोस्तों, तुम लोग क्या ढूंढ रहे हो? मैंने एक जगह घास देखी है हरी हरी, मगर वहाँ पर बहुत खतरा है। चिंकू बंदर से पूछता है। अरे बंदर भाई, क्या खतरा है वहाँ पर? अरे चिंकू भाई, वहाँ पर एक खतरनाक शेर की गुफा है। उस गुफा के पास बहुत सारा घास है, जिससे तुम लोगों का वहाँ पर अच्छा पेट भर जाएगा। इतने में यहाँ पर मानसून आ जाएगा। तुम लोग आराम से वहाँ पर घास खाकर आ सकते हो। वहीं जंगल में गुफा में वह शेर कहीं गया हुआ था, और जिस कारण उस गुफा में कोई भी नहीं था। चिंकू और मिंकू शेर की गुफा में जाते हैं और पेट भरकर वहाँ पर घास खाते हैं। अरे चिंकू, आज तो मज़ा आ गया घास खाकर। चलो अब हम घर चलते हैं। इतने में वह अपने अपने घर आ जाते हैं। जब शेर अपनी गुफा में आता है, अरे लगता है यहाँ पर कोई हिरन आया था। अब तो मुझे उनका ताज़ा ताज़ा मांस खाने को मिलेगा। मैं ऐसा करता हूँ कि अब मैं कहीं नहीं जाऊँगा, अपनी गुफा में छुपकर बैठ जाऊँगा और उन हिरन का आने का इंतज़ार करूँगा। दूसरे ही दिन चिंकू और मिंकू, अरे चिंकू चले वहीं पर घास खाने के लिए। अरे नहीं नहीं मिंकू, वहाँ पर मत जाना, वहाँ पर बहुत खतरा है। वह एक खतरनाक शेर की गुफा है, कहीं ऐसा ना हो वह हमें खा ले। मिंकू चिंकू की बात नहीं मानता है और वह गुफा के पास चला जाता है। वह गुफा के पास जाकर ढेर सारी घास चरता है। वहीं शेर घात लगाकर बैठा होता है। जैसे ही मिंकू घास खा रहा होता है, वहाँ पर शेर आ जाता है और शेर उसको पकड़ लेता है और उसे खा जाता है। से मिंकू की मौत हो जाती है और वह मर जाता है।